दोस्तों आज मैं बताने वाला हूँ आपको वीडियो में साउंड इफेक्ट, म्यूजिक, कॉपीराइट ये सब मेरे टेलीग्राम में मिल जाएगा। मेरे टेलीग्राम को ज्वाइन करें और मेरे चैनल पर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कीजिएगा। अगर आपको कुछ भी समझना है कमेंट कीजिएगा। अगर आपके किसी टॉपिक पर विषय चाहे किसी टॉपिक पर वीडियो चाहते हैं उस टॉपिक पर कमेंट कीजिएगा। मैं वीडियो जल्द बनाऊंगा।